दोस्तों सुबह 6 बजे का मौसम है, ये बरखा लगी है और हम जा रहे हैं तरपाली सैंड। और ये देख सकते हैं आप, धुंध पड़ी है पूरी। है बारिश। ये देख सकते हैं आप लोग, जैसे कोहरा लगा है अनादिन। और ये देख सकते हैं आप लोग, बहुत ही तेज़ बारिश पौड़ी में। और आप लोग भी बताइए कमेंट में कि आपके शहर में बारिश हो रही कि नहीं हो रही है। और मैं पहुंच चुका हूं स्टेशन के पास, जो कि यहां पे पौड़ी से तरपाली सैंड बस जाती है। और देखता हूं मुझे अब कौन सी गाड़ी मिलती है यहां से तरपाली सैंड के लिए। अब देखता हूं यहां से। और मुझे मिल चुके हैं यहां पे दयानंद भाई जी।